से कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कराऊंगी और उन क्वेश्चनों को इजीली कैसे सॉल्व करते हैं उसका तरीका बताऊंगी। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आपको मैं कुछ बेसिक बातें बताती हूँ। और चलिए आज के चैप्टर पर सबसे पहले एवरेज का मतलब क्या होता है। एवरेज का मतलब होता है सबको सब में बराबर बांटना। मतलब अगर मान लो 50 रुपए है और 5 लोग हैं तो इनमें इन 50 रुपए को सब में बराबर बांटना। तो एक के पास कितना आएगा 10, दूसरे के पास भी 10, तीसरे के पास भी 10, चौथे के पास भी 10 और पांचवे के पास भी 10। तो यानी क्या हुआ, 50 रुपए को हमने बराबर बांट दिया। तो इसका एवरेज कितना है, मतलब इस एक के पास कितना आया 10, तो इसका एवरेज कितना हो गया 10। तो सबसे पहला पॉइंट मैं आपको बताती हूँ, एवरेज का फॉर्मूला क्या होता है निकालने का। तो एवरेज का फॉर्मूला होता है सम ऑफ ऑल क्वांटिटीज, सम ऑफ ऑल क्वांटिटीज अपॉन में नंबर ऑफ क्वांटिटीज। अगर हमें सम ऑफ ऑल क्वांटिटीज निकालना हो तो क्या करेंगे, सम ऑफ ऑल क्वांटिटीज निकालने का फॉर्मूला हो जाएगा एवरेज मल्टीप्लाई में नंबर ऑफ क्वांटिटी। ये पहला पॉइंट हो गया। और दूसरा पॉइंट, है फर्स्ट नेचुरल नंबर, यानी फर्स्ट नेचुरल नंबर कौन से होते हैं, यानी नेचुरल नंबर को क्या कहते हैं, प्राकृत संख्या। और फर्स्ट नेचुरल नंबर होते क्या है, कौन से, मतलब फर्स्ट नेचुरल नंबर हमेशा 1 से स्टार्ट होते हैं, 1 2 3 4 5 ऐसे चलते चले जाते हैं और ये कंटिन्यू होते हैं। फर्स्ट नेचुरल नंबर का अगर सम निकालना हो तो उसका फॉर्मूला होता है सम ऑफ फर्स्ट नेचुरल नंबर n प्लस 1 अपॉन में 2। n क्या होता है, लास्ट टर्म। और अगर सम ऑफ फर्स्ट नेचुरल नंबर का एवरेज निकालना हो, यानी एवरेज ऑफ फर्स्ट नेचुरल नंबर, ये हमारा लास्ट टाइम होता है। अगर हमने 1 से स्टार्ट किया है 5 तक, मतलब 1 2 3 4 5, तो हमारा लास्ट टर्म ही हमारा n होगा। तो क्योंकि लास्ट टर्म ये n है और क्वांटिटी भी हमारी लास्ट टर्म जो होगी वो क्वांटिटी होगी। तो यानी n सम ऊपर हो गया n प्लस 1 अपॉन 2, क्योंकि ये हमारा हो गया फर्स्ट टर्म का सम और अपॉन में हम क्वांटिटी रखते हैं तो n हमारी क्वांटिटी होगी। इसे हमने नीचे 1 रख दिया। जब इसे हम डिवाइड से मल्टीप्लाई में करते हैं तो ये उल्टा हो जाता है, 1 ऊपर n नीचे। तो ये हो जाएगा n प्लस 1 अपॉन में 2, ये 1 जो है ऊपर चला जाएगा, 1 अपॉन n, इससे ये कैंसिल। तो एवरेज का फॉर्मूला हो गया n प्लस 1 अपॉन 2। ये है एवरेज ऑफ फर्स्ट नेचुरल नंबर का फॉर्मूला है। तीसरा पॉइंट है कंटिन्यू नेचुरल नंबर। जो कंटिन्यू नेचुरल नंबर होते हैं वो कहीं से भी स्टार्ट होते हैं। कंटिन्यू
नेचुरल नंबर। मतलब ये 3 से भी स्टार्ट हो सकता है, 4 से भी स्टार्ट हो सकते हैं, 5 से भी, कहीं से भी। फर्स्ट नेचुरल नंबर 1 से ही स्टार्ट होते हैं, लेकिन ये कहीं से भी स्टार्ट हो सकते हैं, जैसे 4, 5, 6, 7, 8, लेकिन कंटिन्यू होते हैं, कहीं से भी स्टार्ट होते हैं। तो इनका जो ये कंटिन्यू नेचुरल नंबर होते हैं, इनके 2 नेचर होते हैं, इनकी क्वांटिटी के 2 नेचर होते हैं। एक होता है ऑड, एक होता है इवन। ये है क्वांटिटी की नेचर। अगर जैसे मान लिया हमने 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, इसमें कितनी क्वांटिटी है? 5। तो ये हमारी हो गई ऑड क्वांटिटी। ऑड क्वांटिटी को हम कहते हैं विषम संख्या। इवन क्वांटिटी जैसे 4, 5, 6, 7, इसमें 4 है क्वांटिटी, तो ये हो गई इवन क्वांटिटी, यानी सम। इवन को सम कहते हैं। जैसे मान लो 4, 5, 6, 7, 8, 9, जो हमारी ऑड क्वांटिटी होती है, कंटिन्यू ऑड क्वांटिटी, और ये नेचुरल नंबर होगा। जब 4, 5, 6, 7, 8, ये हमारी कंटिन्यू नेचुरल नंबर ऑड क्वांटिटी है। तो इसका हमेशा एवरेज मिडल वाला होगा। और अगर हमें एवरेज निकालना है तो फर्स्ट प्लस लास्ट, 4 प्लस 8 अपॉन में 2, इससे भी हम एवरेज निकाल सकते हैं। 8, 4, 12 अपॉन में 2, ये हो गया हमारा 6 एवरेज। फर्स्ट सेकंड और लास्ट सेकंड को भी ऐड करके 2 से डिवाइड कर देंगे, तो एवरेज होगा हमारा 6। 5, 7, 12 अपॉन में 2, 6। और इसमें एक पॉइंट है कि कंटिन्यू ऑड नेचुरल नंबर होगा, क्वांटिटी ऑड होगी, तो हम बीच की जो 3 टर्म है उन सबको ऐड करेंगे। 5, 6 प्लस 7 अपॉन में 3 करेंगे, क्योंकि क्वांटिटी तो 3 है, तो इन सबको ऐड करेंगे। 6, 6, 12 और 6, 6, 12 किधर चला गया? 18, 18.3, यानी 3, 6, 18। इससे भी एवरेज, पर ये हम इवन क्वांटिटी में नहीं कर सकते। इवन क्वांटिटी में ऐसा हम नहीं करेंगे। ये दोनों तो यूज हो सकता है, पर ये वाला यूज नहीं हो सकता। तो इवन क्वांटिटी जैसे 4, 5, 6, 7, तो मैंने बताया था मिडल वाला जो होता है, मिडल में वो एवरेज होता है, पर इसमें तो मिडल में कुछ है ही नहीं। तो इसके मिडल में 5 और 6 के बीच में क्या आता है? 5.5। इसका सेकंड मेथड एवरेज निकालने का 4 प्लस 7, यानी फर्स्ट टर्म प्लस लास्ट टर्म अपॉन में 2, 4 प्लस 7 अपॉन में 2, 7, 4, 11 अपॉन में 2, इसे काटेंगे 5.5। फर्स्ट सेकंड प्लस लास्ट सेकंड, यानी 5 प्लस 6 अपॉन में 2, ये हो जाएगा हमारा 11 अपॉन में 2, इसे काटेंगे तो 5.5 एवरेज। चौथा पॉइंट है, हमसे पूछेगा कि 5 नेचुरल नंबर, कंटिन्यू नेचुरल नंबर का एवरेज हमें दे रखा है 6। 5 नेचुरल नंबर का एवरेज हमें 6 दे रखा है। हमें पता चल गया एवरेज क्या होता है? मिडल,
क्योंकि ये हमें ऑड दे रखा है, यानी विषम क्वांटिटी दे रखी है हमें, और इसका एवरेज हमेशा होता है मिडिल वाला। तो ये हमने 6 यहाँ रख लिया। तो जब हमारे 5 क्वांटिटीज में से एक क्वांटिटी हमने रख दी तो हम पे कितनी बची? 4 को हम 2 से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 2। तो स्मॉल के लिए 2 और इधर 2, मतलब 6 एक क्वांटिटी होगी, 2 क्वांटिटी इधर ऐड करेंगे, 2 क्वांटिटी इधर माइनस करेंगे, यानी 6 में से 2 माइनस करा तो 4, 6 में से 2 प्लस करा तो 8, यानी हमारी ये स्मॉलेस्ट क्वांटिटी हो गई और ये लार्जेस्ट। अब अगर हमसे पूछता है कि 4th टर्म निकालो, तो हम क्या करेंगे? स्मॉलेस्ट वाली लिखेंगे यहाँ पर, और 4 में से एक तो हमने लिख दिया, बची कितनी? 3, तो इसमें हम 3 ऐड कर देंगे, 4 और 3 7। तो हमारी 4th टर्म कितनी कौन सी हो गई? 7। तो चलते हैं आज के क्वेश्चन पर। 25 क्वेश्चन है। 25 लगातार प्राकृत संख्या का औसत 79 है, मतलब 25 क्वांटिटी दे रखी है, उसका औसत हमें दे रखा है 79। तो सबसे बड़ी और छोटी संख्या ज्ञात करो। तो मैंने बताया था 25 कौन है, कौन सी क्वांटिटी है? ऑड। तो ऑड क्वांटिटी के लिए हमेशा मिडिल वाला एवरेज होता है, तो हमारी ये हो गई 79 एवरेज। क्या है ये? एवरेज। 25 में से एक तो हमने लिख दिया, तो कितनी बची? एक माइनस कर देंगे, 24। 24 को हम 2 से डिवाइड कर देंगे, 2 एकम 2, 2 दूनी 4, यानी यहाँ पर 12 से माइनस, यहाँ 12 से प्लस। तो 79 में से हम 12 माइनस करेंगे तो क्या आएगा? 7 6 67, और 79 में हम 12 ऐड करेंगे तो कितना आएगा? 9 10 11, और एक हासिल 7 और 1 8 9 91। ये हमारी हो गई स्मॉलेस्ट, ये हो गई लार्जेस्ट। इसमें बी है, प्रथम द्वितीय और अंतिम द्वितीय का एवरेज ज्ञात करो। मतलब अगर मैंने बताया था, अगर प्रथम यानी पहली संख्या और लास्ट संख्या का एवरेज निकालने के लिए हमें दोनों को ऐड करके डिवाइड करते हैं, 67 प्लस 91 करके ऐड करते, तो एवरेज हमारा क्या आएगा? 79। क्योंकि मिडल वाला ही एवरेज है, तो इन दोनों को भी हम ऐड करेंगे तो एवरेज हमारा 79 आएगा। फर्स्ट सेकंड, यानी सेकंड वाला और लास्ट सेकंड को हम ऐड करेंगे, जो भी हो ऐड करेंगे और 2 से डिवाइड करेंगे, तो एवरेज तो हमारा सेम ही आएगा। तो इसका सेकंड का भी आंसर क्या है? 79। प्रथम तृतीय और अंतिम तृतीय का योग क्या होगा? तो प्रथम तृतीय और अंतिम तृतीय का एवरेज, मैंने फॉर्मूला बताया था सम निकालने का। सम निकालने का फॉर्मूला क्या था? एवरेज मल्टीप्लाई नंबर ऑफ क्वांटिटी। तो एवरेज तो हमें पता ही है 79, और प्रथम द्वितीय और अंतिम द्वितीय, प्रथम तृतीय और अंतिम तृतीय का योग निकालना है। 1 2 3 यहाँ पर आएगा तीसरा, 1 2 3 यहाँ आएगा तीसरा, इन दोनों का योग। तो एवरेज हमारा क्या है? 79, और कितनी क्वांटिटी है? 2 क्वांटिटी, तो मल्टीप्लाई 2 थी, तो यानी 79 को हम 2 से मल्टीप्लाई, 2 ने 18, 7 14 14 और 1 15, 158। अब है डी लास्ट। 14th संख्या क्या होगी? 14वीं संख्या क्या होगी? स्मॉलेस्ट हमारा क्या है? 67,
67 है हमारा स्मॉलेस्ट नंबर। और पूछ कौन सा रहा है? 14th, यानी एक तो हमने लिख दिया है, इसमें से हम एक माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा? 13। यहाँ लिख देती हूँ। 14th टर्म पूछी है, तो एक तो हमने 67 लिख दिया है, अगर हम इसमें एक माइनस कर देंगे तो बचेगा 13, तो 13 हम इसमें ऐड कर देंगे। तो ऐड करने पे कितना आएगा? 7 और 3 7, 8, 9, 10 और एक हाथ से 6, 7, 8, 80। ये हमारी होगी 14th टर्म।